अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज मैं आपको दिखा रहा हूँ ऑल्टो VXR का क्रैंक सेंसर कहाँ लगा हुआ होता है। तो ये इस तरफ का टायर खोल के ये आपको ये दिख रहा है, ये रहा इसका क्रैंक सेंसर। इसमें 3 तारें लगती हैं, एक जो है आप देख रहे हैं ग्रीन कलर की है, दूसरी पर्पल कलर की है और तीसरी ग्रे कलर की है। तो ये इसका क्रैंक सेंसर है और ये इसकी नीचे गाड़ी है। ये इसमें जो गाड़ी के ये दांत हैं, इन दांतों में से अगर कोई एक दांत भी टूट जाए तो ये सेंसर काम नहीं करता, गाड़ी स्टार्ट होके बंद हो जाती है। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मज़ीद ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।